हरि हरे शुद्ध काम सेवा करी विस्तार है प्राकृत रंग विस्तार है प्राकृत रंग नमन तुमी भालो बाशो कामेरो तरंग मन तुमी भालो बाशो कामेरो तर आईपैड अनित जरिया कामा शांति नाया विश्रम अनित जरिया कामा शांति नाया विश्रम नहीं ताहे पीपा शारो भंग नहीं ताहे पीपा 1977 कामेरो सामग्री शाओ कबूता नहीं पाओ कामेरो सामग्री तब तो नहीं कामेरो सामग्री चा तब तो नहीं पाल छे तब संग तब संग मन तुमी भालो बाशो कामेरो तरंग मन तुमी भालो बाशो कामेरो तरंग तुमी सेवा करो जारे তুমি সেবা কর যারে সে তোমা ভজিতে নারে দুঃখে জলে বিন দেরো অঙ্গ দুঃখ জলে বিন দেরো অঙ্গ দুঃখে জলে বিনোদেরো অঙ্গ দুঃখ জলে বিনোদেরো ছাড় তবে মিথ্যা কামা ও তুমি সত্য কাম ছাড় তুমি মিথ্যা কামা কাম ভজ বৃন্দাবনে রঙ্গ ভজ বৃন্দাবনে রঙ্গ ভজ বৃন্দাবনে রঙ্গ ভজ বৃন্দাবনে তুমি ভালো বাসো কামেরো তরঙ্গ ও মন তুমি ভালো যাহার কুসুম স্বরে তব নিত্য কল বরে যাহার কুসুম স্বরে
શબ્દ હવે પ્રેમ અંતરંગ વ્યક્ત હવે પ્રેમ અંતરંગ તુમિ ભાલો બાતુ તમરો તરંગ ઓ મારો તુમિ ભાલો બાતુ તમરો તરંગ the translation please My dear mind, you are so fondly attached to rolling to and fro upon the waves of lust, abounding your sensual material lust. Just render service in pure spiritual lust and thus extend yourself into the realm of transcendentally uncommon pastimes. It is not possible to quench the thirst of this temporary mundane lust, for its nature is to continuously create a disturbing situation. Although you desire the things associated with lust, still you cannot always get them. And even if you get the things you lust after, you cannot keep them, for such temporary things will give up your company very soon. My dear mind, you faithfully render service to this mundane lust, but I see that it actually cannot give you anything substantial. Rather, it simply burns my entire body with miserable dissatisfaction. So then just give up all your false material lust and just accept the truth, spiritual lust, by worshipping the Cupid of Vrindavana. Then he will shoot your spiritual body full of his flower arrow, and you will thereby become filled to the brim with eternal ecstatic love for him. Jai Bhakti Vinoda Thakura ki jai. જયો રાધા માધવા જયો કુંજ બિહારી જયો ગોપી જન બહુલા જયો ગિરી વરાધારી જય ગિરી વરાધારી જય યશોદાનંદન જય વ્રજ જનરંજન જય યમુનતિરવનચારી જય કુંજ બિહારી જય રાધા માધવ જય કુંજ બિહારી જય ગોપી જન બહુલા જય ગિરી વરાધારી જય ગિરી વરાધારી જય જય યશોદાનંદન જય વ્રજ જનરંજન જય યમુના
हीरा बन्ना चारी जयो कुंज बिहारी जयो राधा माधवा जयो कुंज बिहारी जय गोपी जन बहुआ जय गिरी वराधारी जय जयो यशोदा नंदना जयो व्रज जनरंजना जयो व्रज जनरंजना जयो तीरावनचारी जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे राम जय जय विष्णुपाद परमहंस परिव्राजिका आचार्य अष्टोत्तर शत शिशि माता भय
Чернаравинда Бхактивиданта Свами Махарадж Шрила Прабхупад Ки Джай, Шри Гуру Парампара Искон Ки Джай, Шри Панчитату Ки Джай, Джай Рада Мадава Ки Джай, Шри Грандхарадж Шримад Бхагаватам Ки Джай, Самавета Бхактавринда Ки Джай, Нитай Гуру Паминандари. Нараянам Намаскритя, Нарам Чайва Нароттамам, Девим Сарасватим Вьясам, Тато Джаям Удирает, Нашта Праеша Бадришу, Нитям Бхагавата Севая, Бхагаватюттама Шлоке, Бхактир Бхавати Наштики, Мукам Каруте Вачалам, Пангум лангайте гирим, Ят крипатамахам ванде, Шигурум динатарине, Парамананда мадхавам, Шри Чайтанья Вишварам, Хари Ом Татсат, Ом Намо Бхагавате Васудевая, Ом Намо Бхагавате Васудевая, Ом Намо Бхагавате Васудевая, Шримад Бхагаватам, 3 Canto, 20th Chapter, 41st Verse. Jagrihustadvisrishtam tam Jimbhanakyam tanum prabho Nidramindriya vikredo Yaya bhute sudrishyate Enochishtan darshayanti Tamunmadam prachakshate Jagrihustad visrishtam tam Jimbhanakyam tanum prabho Nidram indriya vikledo Yaya bhute sudrishyate Yinochishtan darshayanti Tamunmadam prachakshate Jimbhanakyam tanum prabho Indram indriya vikledo Yaya bhuteshu drishyate Nochishtam darshayanti Tamunmadam prachakshate Jagrihusta visrishtam tam Indram indriya vikledo Yaya bhuteshu drishyate Yanochishtam darshayanti Tamunmadam prachakshate Anuvat Jagrihu Apnaliya Tadvishrishtam Uske dvara phenka gaya Tam Us Jrimbhanakyam Jamhai leta hua Танум, Шарирко, Прабхо, Прамаджика, Нидрам, Нинд, Индрия Викледа, Лард Чвата, Яя,
जिससे भूतेषु जीवों के मध्य दृश्यते देखा जाता है ये न जिससे उच्छिष्टा मलमूत्र से सना दर्शयन्ति आक्रमण करते हैं तम उसे उन्मादम पागलपन प्रचक्षते कहा जाता है जो उनके स्रष्टा ब्रह्मा द्वारा उस अंगाधाय रूप में फेंक जाने वाले शरीर को भूत पिशाचों ने उस शरीर को अपना लिया है। इसी को निद्रा भी कहते हैं जिसमें लार चू जाती है। जो लोग अशुद्ध रहते हैं उन पर ये भूत प्रेत आक्रमण करते हैं और उनका यह आक्रमण उन्माद पागलपन कहलाते हैं। तत्पर्य अशुद्ध रहने पर उन्माद योग या भूतों का आक्रमण होता है। यहाँ यह स्पष्ट उल्लेख है कि जब मनुष्य गहरी में सो खाता है तो उसके मुख से जो तुब बहता है उससे यह अशुद्ध गंदा ही जाता है और इस अवसर का लाभ उठाकर भूत प्रेत उस पर आक्रमण कर देते हैं। ओम अज्ञानचमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वापदञ्जिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयूतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवंश्च निरूपं सहग्रजातं सहगना रघुनाथमिदं तं सजीवम् साद्वैतं सवधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादं सहगनाललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णकरुणासिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकाकन्त राधाकन्त नमोऽस्तु ते। ताप्तकञ्चन गौरङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभनुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानं पवनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्यय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरद्विषये नमः। श्रीकृष्णचैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधरा श्रीवासादि गौरभक्तवृन्द। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पश्चात्यदेशतारिणे।
दूसरे शब्दों में जो सोते समय तो सोते समय लर चुवाते हैं वे गंदे गंदे माने जाते हैं और उन्हें या तो भूत सताते हैं या वे पागल हो जाते हैं। इस श्लोक के तात्पर्य में श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने कहा, जब ब्रह्मा ने आलस्य नामक शरीर की त्याग किया तो भूतों और पिशाचों ने इसे स्वीकार कर लिया। जिस शरीर में इंद्रियां दूषित हो जाती है उसका नाम निद्रा है और उस दूषित होने से भूत दूषित व्यक्तियों पर आक्रमण करते हैं। उस अवस्था को पागलपन कहते हैं। नींद से मन और इंद्रियों का गीला होना होता है, उसके द्वारा भूत दूषित व्यक्तियों पर हमला करते हैं। उस हमले को पागलपन कहा जाता है। दूसरों में भूतों द्वारा हमला किए जाने पर लोगों को पागल कहा जाता है। फिर प्रश्न आते हैं, भूत प्रेत पिशाच आत्मा पर वार क्यों कर रहे हैं, कारण क्या है? भक्ति रसामृत सिंधु में स्यात् कृष्ण नाम चरिता दिशि तप्य विद्या पितोपताप्त रसनास्य नरोचिकानु किन्त्वादरदनुजिनां खलु सैव जुष्टा स्वद्विक्रमाद् भवति तद्गदमूलहंत्री। सबसे पहले हमें पितोपतप्त को जानना चाहिए। पितोपतप्त शब्द यदि किसी का वात श्रावादिक है तो उसे जीभ पर कदव स्वाद आ रही है, भीतर तुम उसे मिश्री दो, वह कहेगा या भी कदवी है, कदवी। इसी तरह जिन्होंने कृष्ण से अपना मुन मोद लिया है उन्हें नाम रूप गुण लीला, नाम रूप गुण और कृष्ण की लीलाओं के बारे में सुनकर कोई स्वाद नहीं मिलेगा। इन चितंजलिदामृत में कृष्णदास कविराज ने कहा, पिशाची पाइले जेना मोती छन्ना होया मायाग्रस्ता जिबेरा हो से भाव उदोया। अगर किसी पर भूत का हमला होते हैं वह जो कुछ बोलेगा जो कुछ करेगा वह कोई नहीं समझ सकता। तो इसी तरह हमने अपना चेहरा कृष्ण से हाथ लिया है और हमने अपना चेहरा माया की ओर कर लिया है। कृष्ण बहिर्मुखा जीव हम क्या कर रहे हैं क्या बोल रहे हैं इसका कोई मतलब नहीं है। सो हम कृष्ण की लीला के रूपों के बारे में बात करेंगे। दिन ब दिन हम ऐसे कर रहे हैं, फिर एक दिन आएगा और यह हमारे दिल के अंदर प्रवेश करेगा और जिनके वॉइस लाइक वॉइस सेक्रेशन लाइक जॉन्डिस वॉइस सेक्रेशन वॉइस पीता ज्यादा होते ही वो डॉक्टर के पास आते हैं और डॉक्टर दवा और मिश्री देते हैं और काफ़ी देर बाद मीठा स्वाद वापस जीभ पर आ जाता है। मिश्री कृष्ण नाम रसायन पिबा, ऐसे
सो साधु वैद्य कहलाते ही लाइक साधु डॉक्टर डॉक्टर साधु हमसे कहेंगे क्या पूछ रहे हो तुम सिर्फ को मूर्ख हो साधु वैद्य जीव अपने शरीर के बारे में इतना सोचते हैं केवल बहुत ज़्यादा जो खत्म हो जाएगा न, हम नहीं जानते हो सकते ही अगले ही पल या नष्ट हो जाए अगर एक क्षण या शरीर मर जाएगा डोंट नो शरीर नश्वर है नश्वर और हम हमेशा इस शरीर के देखभाल करने करने की कोशिश कर रहे हैं हम इस शरीर को ही सुख देने की कोशिश कर रहे हैं तो ऐसे करके हम इस दे और दे संबंधित के प्रति आसक्ति विकसित कर रहे हैं जब हमारा लगाव शरीर और शरीर से संबंधित के लिए विकसित हो रहे हैं तो हम माया द्वारा लगे हुए हैं और परिणाम के रूप में हम अपने स्वरूप को समझ नहीं पा रहे जब माया हम पर कब्जे कर रही होती है तो हम अपने स्वरूप को नहीं समझ पाते हैं हम भूत की तरह प्रेत की तरह काम कर रहे हैं हम इंसान हैं लेकिन हम भूत की तरह ही गतिविधियां कर रहे हैं तो इससे कैसे छुटकार पाए हमने अभी छुटकार लाइक फोग छुटकार हमने कभी सिक्किम में घने कोहरे का अनुभव किया हमारे यहाँ इतना कोहरा है कोहरे के कारण बस रुक गई ट्रेन रुक गई नथिंग वर्किंग एवरीथिंग स्टॉप बिकॉज छुटकारा फोग उसी प्रकार अपने स्वरूप के बारे में ज्ञान न होने के कारण हम एक इंच भी आगे नहीं बढ़ सकते कैसे कोहरे कैसे जाएगा कोहरे कब छंटेगा धूप से जब धूप तेज होगी उस समय कोहरा छन जाएगा छिंचिंग हरे कृष्ण जब कृष्ण का नाम आएगा तब माया जाएगी नाम कृष्ण नाम सूर्य के प्रकाश की तरह है तेज मय सूर्य उस नाम से या कोहरा जाएगा कृष्ण के नाम का जप करने से माया गायब हो जाएगी तब हम देख सकते हैं कृष्ण कितने सुंदर है इस संसार में कुछ भी सुंदर नहीं है केवल कृष्ण की सुंदर है हमने कई भौतिक सुंदरियों को देखा है जब कोई व्यक्ति एक बार कृष्ण की सुंदरता को देखेगा तो वह इस भौतिक संसार पर ठोकेगा आज कृष्ण गुरनीता बहुत सुंदर है कृष्ण बहुत सुंदर है इस और कल हम पहले ही बता चुके हैं बिना लक्ष्य लक्ष्य बिना कि मनुष्य आगे नहीं बढ़ सकता और वह लक्ष्य आदर्श लक्ष्य होना चाहिए आइडियल लक्ष्य आदर्श लक्ष्य होना चाहिए यदि कोई अपने लक्ष्य को जाता है यदि वह जानता है कि उसका लक्ष्य ही आदर्श लक्ष्य है तो वह सभी प्रकार की गतिविधियों का आनंद लेगा भले ही ऐसा करना कितना ही कठिन क्यों न हो वह सेवा करने के लिए तैयार है वह कभी पीछे मुंद कर नहीं देखेगा तो लक्ष्य वेरी इम्पोर्टेंट विचाराधारा या आइडियोलॉजी विचाराधारा कभी नहीं बदलेगी नेवर चेंज आइडियोलॉजी ऑफ वैष्णव कोई जान दे सकते हैं विचाराधारा कभी नहीं बदलेगी एक बात जो भगवान कृष्ण और गौरंग महाप्रभु को बहुत प्रिय है वो केवल इच्छा रखते हैं हम उससे इससे दूर रखने के लिए बाध्य नहीं कर सकते वह अपने विचार से एक सेंटीमीटर भी
दूर नहीं जाएंगे। सो एक साधु की विचारधारा बिना परिवर्तन की होती है, बदल नहीं बदला नहीं जा सकता। और विचारधारा है सर्वोच्च विचारधारा, सर्वोच्च विचारधारा। अगर भोग की जरा सी भी इच्छा है तो कभी विचारधारा में नहीं बंद होगी, जरधारा में नहीं बंद होगी। सो दिस मटेरियल वर्ल्ड, द आइडियोलॉजी, दे हैव नो स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजी। Therefore, sometimes they think we are fanatic because we have ideal ideology. We never change, no compromise. Salis. अगर भोग की इच्छा बहुत कम होगी तो आपकी विचारधार बदल जाएगी। एक भोगी की विचारधार क्या है? भोगी की विचारधार क्या है? जगन्नाथ वन दो श्लोक शुड नो चितन चरितम आत्मिंद्रिय प्रीति वांछा प्रेमा और तारे बाले कामा। आत्मिंद्रिय प्रीति वांछा तारे बाले कामा, इंद्रिय तृप्ति की इच्छा, इंद्रिय तृप्ति की धन। फिर त्यागी, त्यागी के विचारधारा क्या है? त्यागी के विचारधारा क्या है? एक्चुअली त्याग, यस त्याग विचारधारा। एंड भक्त विचारधारा क्या है? भक्त की विचारधारा भक्ति, दिस श्लोक कृष्णेन्द्रिय प्रीतिवांछा तारे प्रेम तारे नाम, कृष्णेन्द्रिय प्रीति वांछा प्रेम तारे नाम। कृष्णदास कविराज ने कहा चितन चरितामृत में, दिस इज आइडियोलॉजी भक्त ऑफ भक्त। और आइडियोलॉजी हमारा विचारधारा है, पर हम भगवान को इंद्रिय तृप्ति देने चाहते हैं। क्यों? मेरे पास कुछ करने के लिए नहीं है, केवल मैं कृष्ण की सेवा करूँगा, ये वास्तविक विचारधारा है। मैं उसकी सेवा करूँगा, मैं उसे सुखी करूँगा, वह होना चाहिए एक भक्त की विचारधारा। क्या खोज रहे है उस प्रकार के भक्त की व्या खोज रहे है? अब कहा सेवा, भगवान की सेवा के बिना, कृष्ण की सेवा के बिना जीवन वास्तविक जीवन नहीं है। वे किस प्रकार की सेवा खोज रहे हैं? इस प्रकार की सेवा जनानंद, किस प्रकार की सेवा हम खोज रहे हैं? इस भक्तन सरस्वती ठाकुर ने कहा विशेष शब्द, अनुगत्य मोय सेवा, अनुगत्य मोय, अनुगत्य मोय, यस वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स। सो लाइक कृष्ण के प्रिय भक्त के चरण कमलों के अनुसरण में सेवा, ऐसे अनुगत्य सेवा। यदि उसमें सेवा करने की इच्छा नहीं है तो वह सेवा नहीं कर सकता, वह सेवा की खोज नहीं कर सकता। अब सेवा नहीं है, एक आदमी सेवा के तलाश नहीं कर रहे है, अपना समय कैसे व्यतीत करेगा? गुणेशु दोन अन्वेषण, शिव भक्सन सरस्वती ने कहा इंद्रिय तृप्ति की इच्छा रखते हुए इतना कहा कि कि ऐसे व्यक्ति श्रेष्ठ वैष्णव में दोष निकालने का प्रयास करेगा। इस डिपेंड्स ऑन दिस how much you free from this atmindriya priti vancha. Bhagavatam mein vesha ke bare mein ek kahani hai, vesha pingala vesha, ab jante hai, jab avadhut brahman
पिंगला वेश्यावृत्ति करती थी, तब उसे उसे अच्छी बात मिली, उसने उसे एक बात सीखी, उसने क्या सीखा, एक साधु उसके घर आया, पिंगला का घर आया और पास में ही रखने लगा और उसने उनसे भक्ति के बारे में सुना और उस रात पिंगला को कोई पुरुष नहीं मिला, कोई लाइक कस्टमर नहीं मिला, कोई भी आदमी उसके शरीर के आनंद लेने के लिए उसके पास नहीं आ रहा था। फिर उसने कहा, आशा ही परमम दुखा नैराश्य ही परम सुखा। सो साष्टांग सुख दे रहा है, भौतिक साष्टांग प्रणाम अच्छा है। पिंगल ने इंद्रिय तृप्ति की सारी इच्छा त्याग दी, वह साधु बन गए। एक वन नाइट इमीडिएटली वह साधु सुशीष नैराश्य परमम सुखा, नैराश्य लाइक साष्टांग नैराश्य, नो होपलेसनेस, दिस इज। और अवधूत ब्राह्मण ने कहा, पिंगल मेरी गुरु बन गए, वेश्या मेरी गुरु बन गए। हालांकि वह वेश्य थी लेकिन ब्राह्मण अवधूत सत्य की खोज कर रहे थे, इसलिए उन्हें पिंगल वेश्य से शिक्षा मिली। सत्य की खोज कर रहे था अपने सुख के लिए नहीं, इसलिए जब उसने पिंगल को एक वेश्य के रूप में देखा तो उसे पिंगल के भीतर कुछ अच्छा गुण मिला। कल से पहले हमने छोटा हरिदास के बारे में बात की थी, अगर कोई सच में सत्य की खोज कर रहा है तो वह छोटा हरिदास की कभी आलोचना नहीं करेगा, कभी आलोचना नहीं करेगा। जो सेवक की खोज कर रहे है वह भिखारी है, वह हमेशा सेवक की भीख मांग रहे है, वह जानते हैं मैं सेवा करूँगा, मैं सेवा करूँगा तो दया बहेगी, सेवा दाओ, गिव मी सेवा, मुझे सेवा दो, मुझे सेवा दो, मुझे सेवा दो। जिज्ञासु कौन जिज्ञासु बन सकते हैं? एक व्यक्ति जो सचेतन प्राणी है, क्योंकि जिज्ञासा चेतन की गतिविधियाँ हैं। हम क्या खोजेंगे, किस वस्तु से हमें वास्तविक सुख प्राप्त हो सकते हैं? हमारे खोज परम भगवान कृष्ण, कृष्णानुसंधान को प्राप्त करने के लिए होनी चाहिए, कृष्णानुसंधान संस्कृत में हम। और कुछ भी यहाँ खोजेंगे हमें केवल दुख मिलेगा, लेकिन अगर हम कृष्ण को खोजेंगे तो यह शाश्वत आनंद देगा। एक बार जब कोई कृष्ण को प्राप्त कर लेगा तो उसकी खोज बंद हो जाएगी और कोई खोज नहीं होगी। आखिर कैसे, या खोज कैसे बंद होगी, कोई और खोज नहीं। हम सत्य की खोज करके इस मुकाम पर पहुंचे हैं और यह खोज कब बंद होगी, तलाश कब बंद होगी? श्री गुरु गोविंद स्वामी हिमालय से कन्याकुमारी तक खोज रहे थे, वे सत्य की खोज कर रहे थे। सत्य की उनकी खोज तब रुकी जब उन्हें श्री प्रभुपाद की कृपा मिली, जब वे अपने गुरु से मिले। खोजने की जरूरत नहीं है, मुझे गुरु मिला है और गुरु मुझे कृष्ण देंगे। मुझे मिला, मेरे पास एक व्यक्तित्व है जो मुझे कृष्ण दे सकता है। नो, प्राणायाम का जरूरत नहीं है, अष्टांग योग जरूरत नहीं है, नथिंग, ओनली सेवा, कृष्ण विल हेल्प। यस, मारो भी रखो भी जो इच्छा तो वहाँ, माया प्रतीक्षा कर रही है कब उसे पूरा मिलेगा, कहाँ प्रवेश करेगी। लेकिन जिसने गुरु की कृपा प्राप्त की है उसके शरीर कृष्णमय है, कृष्ण से भर हुआ,
माया कैसे प्रवेश करेगी, उनका कोई दोष या कोई दोष नहीं है जिससे माया प्रवेश कर सके. वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. माया के प्रभाव से हम दूसरों में दोष निकाल रहे हैं. जब माया भाग जाएगी तब हम दूसरों में कभी दोष नहीं निकालेंगे. तो अगर आप असली सेवक सेवक का मुखी है तो आप में इतना साहस है कि आप बिना चेहरा देखे सबसे बात कर सकते हैं. लेकिन अगर आप भोग अनमुख के भोग की इतनी इच्छा है तो आप में साहस नहीं हो सकता, आप ऐसे नहीं बोल सकते. दूसरों में दोष ढूंढने से तुम कमज़ोर हो गए हो. तुम कमज़ोर और कपट्य हो गए हो. तुम सच नहीं बोल सकते. नो कपट्य, नो वीकनेस, नो दुर्बल दुर्बल अवस्था. हमारे पास वह कमज़ोरी नहीं है इसलिए हम स्थिर हैं. किसी भी प्रकार की समस्या आई हो तो हाँ, यह सहायता है. जो लोग भोग के लिए दौ रहे हैं हो सकते हैं कि वे अज्ञानता से ज्ञान ना रखते हो. वे कुछ अपराध कर सकते हैं. वे झूठ बोलेंगे. यदि वे झूठ नहीं बोलेंगे, वे झूठ नहीं बोलेंगे, वे सिद्ध नहीं कर सकते कि किसी में इतने अवगुण हैं. क्योंकि वे झूठ बोल रहे हैं, उनके एकमात्र कर्तव्य दूसरों में दोष निकालना, दूसरों की निंदा करना है. अगर कोई भजन सेवा मार्ग से नीचे गिर रहा है फिर उसके दोषों को देखे बिना, उसकी निंदा किए बिना हम उसे फिर से भजन मार्ग पर लाने का प्रयास करेंगे. अगर किसी की गलती निकल रही है, लाइक मत्सारे है व ईर्ष्या ईर्ष्या है और जो निर्मात्सर है, वे सभी में सभी गुण देखते हैं. ईर्ष्यालु व्यक्ति दूसरे में अच्छे गुण नहीं देख सकता. निर्मात्सरानम सतम समय सत्य कैसे मिलेगा? हम सदगुरु के अधीन होकर सेवा करेंगे. एक चीज हमें त्याग करना होगा. अगर हमें सदगुरु की कृपा मिलती है तो हमें एक चीज का त्याग करना होगा, स्वतंत्रता. अगर स्वतंत्रता होगी हम अनुगत्य का पालन नहीं कर सकते, हम अच्छे से भजन नहीं कर सकते. तो अनुगता कौन हो सकते है? अनुगता हो उनको सकते है, साधु का अनुयायी कौन हो सकते है, समर्पित आत्मा कौन हो सकते है जिसके पास निज सुख का वंश नहीं है, आत्मेंद्रिय प्रीति वंश, जिसे अपने सुख की कोई इच्छा नहीं है. और अगर किसी की खुशी की इच्छा नहीं है, उसे केवल भगवान कृष्ण की सेवा करनी है. स्वचालित रूप से समर्पित आत्मा, स्वचालित रूप से गुरु का अनुयायी. यदि आप कह रहे हैं मैं अपने गुरुदेव का अनुसरण करता हूँ, तो आपकी स्वाधीनता आपके साथ कैसे होगी? श्री भक्तिवत्सल सरस्वती ठाकुर ने कहा कि स्वतंत्र व्यक्ति पालन नहीं करेगा, अनुयायी स्वतंत्र नहीं हो सकता. अगर मैं अपनी स्वतंत्रता अपने गुरुदेव को दे दूं, तो मैं अपनी स्वतंत्रता खो दूंगा. जब स्वतंत्र नहीं होंगे तो आप भगवान कृष्ण की सेवा नहीं कर सकते हैं या क्या है? मैं ये अपनी स्वतंत्रता गुरुदेव को दूंगा. कृष्ण की सेवा करने के लिए मुझे स्वतंत्रता की आवश्यकता है. स्वतंत्रता इंपॉर्टेंट थिंग, नॉट लाइक वी गिव अप ओनली, वी नॉट त्यागी. हम कृष्ण की सेवा करने के लिए मुझे स्वतंत्रता की आवश्यकता है, वेरी इंपॉर्टेंट. स्वतंत्रता के बिना मैं कृष्ण की सेवा नहीं कर सकता. सबसे पहले मैं अपनी स्वतंत्रता गुरुदेव को देता हूँ, फिर गुरुदेव मुझे कृष्ण की सेवा करने के लिए स्वतंत्र करेंगे. हम
अपनी स्वतंत्रता का उपयोग भगवान की प्रसन्नता के लिए कर रही है, अपने सुख के लिए नहीं, सबसे महत्वपूर्ण विचार। दिस वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। हरे कृष्ण, जय फिनिश टुडे, जय ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय। थैंक यू वेरी मच। श्री प्रभुपाद की जय। अनंत कुच वैष्णव वृंद की जय। नीता गौर प्रेमानंद। सम क्वेश्चंस, एवरीथिंग क्लियर? जोगनाथ प्रभु, so I am Pindula, just I thinking, he never thinking, he only he is thinking, he is asai param dukha, he is asai param dukha. So devotee need look like asa, that means I want to serve you. Devotee, they? Like we are thinking, we do this seva, then Krishna can become pleased. But sometimes mistake, like yesterday, you tell one person, and No. So that one. So, no, when devotee surrender to Guru and Krishna, Krishna himself correct devotee. So he immediately you get a report, and you can like back feedback. Immediately you get and you understand what you can correct. That is not a problem. You even you see our acharyas, they show such a lila, like Pundarika Vidyanidhi, when he came to Jagannath Puri, he was criticizing dress of Jagannath. He said how they can put, and Jagannath came to his dream and said, you should leave Jagannath Puri, such a mood, you cannot stay there. But Pundarika Vidyanidhi is so high devotee. That, and Jagannanand Pandit, Swarup Damodar Goswami, he was always criticizing when some mistake in etiquette. But Mahaprabhu was saying this is good he is doing, but better he not stay here. He sent him from Jagannath Puri. Why? Because this is Krishna is correcting us, and that is we cannot say this have defect. But this is like Leela, this showing to us that Krishna can correct, you always get feedback, there's no problem. So Pingala Vesha is different situation. Pingala, I don't see connection. Sampark. Yeah, I don't see. What is connection between Pingala Vesha story and this? She was prostitute, Vesha, she was sinful, doing sinful activities, but in her house, one person came, Avaduta Brahman, actually he was Shaktyavish avatar of Vishnu, I forgot his name. Actually, he was giving instructions to Yadu Raja in 11th canto. So actually came a very high personality and just stayed in her courtyard. And at night. So by his association, she changed his mind. And when no customer came, she understood immediately, why I'm always running after customers? Why I depend on this bodily relation? She was very simple. She was thinking that she has loving relationship with her customers. She was thinking like this. You need to learn this Brahmana. Because this Brahmana has the reason. Then immediately he said, okay, this is my one kind of view. Yes, because he
this Brahman was staying there. Avadhut Brahman was this personality. He was staying in her courtyard. And she learned from him, he learned from her. Like this. Okay, thank you very much.